बनाने जा रहे हैं काढ़ा, घर का बना हुआ। सर्दी जुकाम बुखार जो भी है उससे ठीक हो जाएगा। तो मैंने आलू खींच के रखा है, फिर थोड़ा सा अजमा लिया है, आधी चम्मच छोटी चम्मच। नमक रखा है मैंने, हल्दर आधी चम्मच छोटी चम्मच। काली मिरी लविंग, बे लविंग लिया है, 5 काली मिरी लिया है, जीरा लिया है और गुड़ लिया है, देसी गुड़। और सबसे पहले उसमें पानी डालेंगे कढ़ाई में 1 गिलास। उसको गैस चालू कर दिया है। ये अब मैं सब कुछ डाल देती हूँ अंदर मिक्स में। जब तक पकाएंगे उसको बराबर पकने देंगे। आधा कप रहेगा, फिर छान के बच्चों को पिलाना है ठंडा करके। आप भी पी सकते हो, बड़े बच्चे को भी पी सकते हैं, उससे तुरंत कप का आराम मिलता है। ये काढ़ा बन के तैयार हो गया है। उसमें थोड़ा नींबू, छोटा से नींबू लेके आधा नींबू निकाल देंगे। छोटा ही लेना, बड़ा नहीं लेना है। आधा नींबू निकाला मैंने। तो इसको सान लेंगे। गैस बंद कर देती हूँ। रेडी हो गया है। अभी ठंडा होगा जब पीना है, और रात में पियोगे तो बहुत अच्छा रहेगा। उसके बाद पानी नहीं पीना 1 कलाक पिए और सर्दी ठीक करो और मजा लो।